फाइनली पाकिस्तान के ऊपर फायर करी गई ब्रह्मोस मिसाइल की इंसिडेंट्स की डिटेल्स निकल के आ गई हैं। एंड टू सम ऑफ यू इट मे साउंड सरप्राइजिंग, बट द इंडियन एयरफोर्स हैज टर्मिनेटेड 3 ऑफ इट्स ऑफिसर इन द कोर्ट ऑफ इंक्वायरी। दिल्ली हाई कोर्ट को दिए गए रिप्लाई में इंडियन एयरफोर्स में मिस फायरिंग के रीजंस भी दिए गए हैं, जो कि था कि द कॉम्बैट कनेक्टर्स वर नॉट डिस्कनेक्टेड फ्रॉम द मिसाइल्स, और इसी रीजन की वजह से सिमुलेशन टेस्ट में मिसाइल एक्चुअली में फायर हो गई थी। To prevent any international incidents and as a marker of its professionalism, इंडियन एयरफोर्स ने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी कंडक्ट करी और जिसकी डिटेल्स अब पब्लिक हो गई है।